नमस्ते दोस्तों, हमारी कहानी में आप सबका स्वागत है। मैं हूं रमेश मेहता। आज हम आप लोगों के लिए जो कहानी लेके आए, उस कहानी से आपको समझ में आ जाएगा कि हम बहुत सारा ज्ञान रखते हैं, मगर हमारे में कुछ तो कमी होती है और ज़्यादा कुछ बातें करने जाते हैं तो वो कुछ अधूरा रह जाता है। सामने वाले की बात भी सुननी चाहिए, सामने वाले को समझना भी चाहिए। चलो कहानी की शुरुआत करते हैं। मृग्या ने देखा कि पापा जी की तबीयत बिगड़ रही है। पापा जी को 5 साल से छाती में दर्द की बीमारी थी। अभी लास्ट 5 दिन से तो ठीक से खाना भी नहीं खा पा रहे थे। कमजोरी बढ़ गई थी, जी घबरा रहा था। उसका पति जो मृणाल था, उसे मृग्या ने कहा कि पिताजी की तबीयत कुछ बिगड़ रही है, जरा देखिए। तो मृणाल उसके पिताजी के पास चला गया। पिताजी को देखा, पिताजी उसको कुछ गैस का प्रॉब्लम ही होगा, ज़्यादा कुछ नहीं होगा, तुम ऐसा करो गैस की दवाई दे दो, ठीक हो जाएंगे। अभी मृणाल को अपनी एग्ज़ाम देने के लिए दूसरे शहर में जाना था। 4-5 दिन का प्रोग्राम था। वैसे तो उल्टी की दवा, गैस की दवा और डॉक्टर चाचा ने भी जो भी कुछ दिया, दवा दी थी और खाने में जो परहेज करने के लिए कहा था, वो सारा वो मृणाल खुद भी ध्यान दे रहा था। अभी वो एग्ज़ाम देने के लिए वो चला गया। दूसरे दिन मृग्या ने देखा कि पापा के जी की तबीयत बहुत बिगड़ती जा रही है। उसने तुरंत मृणाल को फ़ोन किया। मृणाल को कहा, अरे पापा जी की तबीयत बहुत बिगड़ रही है, मुझे लगता है उसको अस्पताल लेकर जाना पड़ेगा। तो मृणाल ने कहा, तुम खाली घबरा रही हो, आप मेरी बात सुनो। पापा जी को गैस की दवाई दे दो और ठीक हो जाएगा, और ज़्यादा कुछ लगे तो डॉक्टर चाचा को बुला लेना, हॉस्पिटल मत लेके जाना। हॉस्पिटल वाले ऐसे ही आईसीयू में डाल देंगे, बड़ा सा बिल फाड़ देंगे। वो लोग को तो पैसा बटोरने के लिए बैठे हुए हैं। मेरी बात सुनती हो ना? मृग्या ने बताया, नहीं, पिताजी की तबीयत बहुत खराब है। तभी माँ ने अंदर से आवाज दी कि मृणाल क्या कह रहा है आपसे? उसने मृणाल का फोन काट दिया और हॉस्पिटल में सीधा फोन कर दिया। अभी मृग्या ने दृढ़ निश्चय ले लिया था, तो हॉस्पिटल में फोन करके बताया कि जल्दी से एम्बुलेंस भेज दो, और माँ को बताया कि चलो हमें जल्दी से तैयार हो जाओ, हमें पापा जी को लेके अस्पताल जाना है। और सब अस्पताल चले गए। अस्पताल में इमरजेंसी उसकी ट्रीटमेंट ली गई और पिताजी का आईसीयू में डाल दिया गया। अभी मृग्या वहां से बाहर निकल के सोचने लगी। वैसे तो मृग्या और मृणाल का शादी को 2 साल हो गए थे। मृग्या भी अपने घर का बहुत अच्छी तरह ख्याल रही थी। मृणाल भी अच्छा खासा पढ़ा हुआ लिखा हुआ था, बीएड किया हुआ था और कॉलेज में प्रोफेसर की नौकरी ले ली थी। मृग्या भी अच्छी पढ़ी लिखी थी। उसकी मृणाल के सामने कुछ भी नहीं चलती थी। मृणाल हमेशा कुछ न कुछ नुक्स निकालता रहता था कि आज खाने में तेल ज़्यादा है, तेल से तुमको मालूम है ना कि हमारे हार्ट में कितनी तकलीफ होती है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। फिर आज नमक ज़्यादा है, पापा जी को सैर करने के लिए क्यों नहीं भेजा, माँ को ऐसा खाना क्यों दिया, पापा को ऐसा नाश्ता क्यों दिया। वैसे कुछ न कुछ किटकिट करते रहता था। अभी सुबह मृग्या और माताजी दोनों पिताजी के रूम में गए। पिताजी के चेहरे पे दर्द अभी भी छलक रहा था, बेभान पड़े हुए थे, ऑक्सीजन लगाया हुआ था। मृग्या ने जब ये हाथ लगाया तो पिताजी ने आंख खोली और उसने इशारे से बैठने के लिए कहा। अभी डॉक्टर ने कुछ दवाई लाने के लिए कहा। 2 दिन आईसीयू में बीत गए थे और अभी उसको रूम में ट्रांसफर कर दिया गया। थोड़ी देर में मृणाल भी आ गया। मृणाल आते ही वो सीधा मृग्या को देखा और मृग्या पे भड़क गया।
तुम मेरा फोन क्यों काट दिया और पिताजी को आईसीयू में क्यों भर्ती कर दिया? मैंने मना किया था ना। अभी मृग्या थोड़ी डर गई, घबरा गई। उससे अपने पति से इस तरह की उम्मीद नहीं थी। उसने अपने पति से सराहने की उम्मीद थी। मृणाल ने अपनी पत्नी से कहा कि अभी देखो डॉक्टर कितने टाइम हॉस्पिटल में रखते हैं, इतनी देर में डॉक्टर आ गया। तो डॉक्टर को मृणाल ने पूछा, डॉक्टर जी पिताजी को क्या हुआ था? तो डॉक्टर जी ने कहा कि पिताजी को हल्का सा हार्ट अटैक आया था, हार्ट फेलियर विथ एनीमिया। खाने पीने की लापरवाही से उसे ये अटैक आ गया था, उसका खून कम हो गया था। अभी ये सुनकर मृणाल के पैर के नीचे से जमीन खिसक गई, उसका चेहरा सफेद पड़ गया। अभी डॉक्टर साहब ने बताया कि कल आप उसको वापस घर ले जा सकते हो, अभी वो ठीक है। अभी मृणाल थोड़ी देर के लिए बाहर गया तो पिताजी ने मृग्या को अपनी बाजू में बैठने के लिए कहा और मृग्या को बताया, तुम मेरे बेटे की बात को दिल में मत लेना। मेरा बेटा है ना, बहुत पढ़ा है, हॉस्टल में रहा है और हॉस्टल में उसे किताबी ज्ञान बहुत है, मगर वो ज्ञान अधूरा है। किताबी ज्ञान से ज्ञान का सागर आधा भरता है, आधा सांसारिक जीवन के तजुर्बे से बढ़ते जाता है। जीवन की दुविधाओं तजुर्बे के से उम्र के साथ बढ़ती जाती है। देखना एक दिन मेरा बेटा एक अच्छा पति भी साबित होगा। उसे थोड़ा वक्त दे दो, अभी वो गागर आधा भरा हुआ है और आधा गागर बहुत छलकता है। समय के साथ वो पूरा भर जाएगा, फिर शांत हो जाएगा। दोस्तों, ये कहानी कैसी लगी ये जरूर बताइए। मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। लाइक भी आपका चाहिए मुझे। दोस्तों, एक और कहानी लेके आऊंगा, तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्ण, जय श्री राम, जय हनुमान, हर हर महादेव, भारत माता की जय।